आई एम आयशा। गुरु। इतना सड़ू बन के क्यों बोल रहे हो? अरे जैसे सुपरमैन के कॉस्ट्यूम में लाल चड्डी पहना कंपल्सरी है, वैसे ही तुम गैंगस्टर्स का ये सड़ू लुक कंपल्सरी है क्या? ना हंसते हो, ना मुस्कुराते हो, ना शेव करते हो, ना नहाते हो। मुझे पता है तुम क्या हो। एंग्री बर्ड। तुम पे गेम बनी है। हाँ